नमस्कार दोस्तों, आप कैसे हो? रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामना, बधाई। माँ भारती की कृपा सदैव आप पर बनी रहे, ऐसी हमारी कामना है। आज हम एलडीसी की कैटेगरी वाइज जो कट ऑफ है उस पर चर्चा करेंगे। विशेष विशेषज्ञों से जानकारी प्राप्त की, बहुत सारे बच्चों के कॉल आए, उनके मैसेज आए कि आप कैटेगरी वाइज कट ऑफ जारी करें। पेपर का लेवल देखा गया, एक बार पुणे देखा गया, पुणे विषय विशेषज्ञों के द्वारा पूछा गया कि बहुत सारे बच्चे हैं वो नंबर अपने नंबर हैं वो बहुत ज़्यादा बता रहे हैं। आउट ऑफ सिलेबस का क्या मसला है? क्या पेपर जो आउट ऑफ सिलेबस के जो क्वेश्चन हैं वो बोल्ड डिलीट कर सकता है? उसकी क्या संभावना है? कई बातें, क्या कोई ऐसा कोई क्वेश्चन है कि जिस पर बोनस मिल सकता है? बहुत सारी बातों पर चर्चा की और चर्चा करने के बाद जो निष्कर्ष निकला उस पर हम इस क्लास में चर्चा करेंगे। एग्जाम का जो पैटर्न है, एग्जाम में कुल अंक हैं वो हमारे पास हैं, वो कितने हैं? 300 अंक हैं। ये आप ध्यान में रखो, हमारे पास है एलडीसी में कुल अंक कितने हैं? 300 अंक हैं। अब पहले तो हम इन 300 अंकों को देखें कैसे हैं। जैसे इसके दो फेज है। जैसे इस हम प्रथम फेज की बात करें, एलडीसी एग्जाम में जो परीक्षा है उसके दो फेज है। प्रथम फेज का आयोजन है वो 11 अगस्त को हो चुका है। 11 अगस्त को कि दो पेपर हो गए। प्रथम फेज में 200 अंक है हमारे पास। कितने अंक हैं? 200 अंक है। जैसे प्रथम जो पेपर था उसमें कुल जो प्रश्नों की संख्या है वो कितनी है? 150। और कुल अंक कितने हैं? 100। प्रति जो प्रश्न अंक बार कितना है? वो है 0.66 का। द्वितीय जो पेपर है उसमें भी प्रश्न कितने हैं? 150। अंक बार कितना है? 100। और प्रति प्रश्न जो अंक बार है वो क्या है? 0.66 है। अब इसमें क्या है कि प्रति पेपर अंक अनिवार्य कितना है? 40% अंक लाना अनिवार्य है। प्रथम पेपर और द्वितीय पेपर में अलग अलग है। प्रथम पेपर और द्वितीय पेपर में अलग अलग है, वो 40-40% अंक है अनिवार्य है। विशेष श्रेणी है जैसे SC ST, इनके लिए 5% की छूट रहेगी। 5% की क्या रहेगी? छूट रहेगी। ये है हमारा फेज फर्स्ट। और अंक हमारे कितने हो गए? 200। 100 नंबर के पहला पेपर, 100 नंबर का दूसरा पेपर था। इसके बाद अगर हम बात करें सेकंड फेज की, सेकंड फेज में हमारे पास अंक कितने हैं? 100 है। सेकंड फेज में हमारे पास अंक कितने हैं? 100 हैं। 100 अंक क्या है? टाइपिंग टेस्ट होगा। क्या होगा? टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट में कुल अंक कितने हमारे पास? 100 है। टाइपिंग टेस्ट में कुल अंक कितने हमारे पास? 100। इसमें भी दो टाइपिंग में दो कैटेगरी है, आप ध्यान रखना कि पहला है गति परीक्षण। गति परीक्षण 50 अंक का होगा। हिंदी का 25 अंक का और अंग्रेजी का भी 25 अंक का होगा। हिंदी का 25 अंक का होगा। आपको समय कितना मिलेगा? 10 मिनट का समय मिलेगा। 10 मिनट में आपको कुल कितने शब्द टाइप करने पड़ेंगे? 400 शब्द। यानी 400 शब्द आपको 10 मिनट में टाइप करने पड़ेंगे। तो आपको क्या 25 में से 25 अंक मिलेंगे। प्रति मिनट कितने शब्द हो गए? 40 शब्द। यानी 1 मिनट में आप हिंदी वर्ड 40 अगर टाइप करते हो और 10 मिनट में कुल 400 वर्ड शब्द आप टाइप करते हो तो आपको 25 अंक मिलेंगे। अंग्रेजी टाइपिंग भी हमारे पास से 25 अंक की है। उसमें भी आपके पास 10 मिनट का टाइम है और 10 मिनट में आपको 500 शब्द टाइप करने पड़ेंगे, 500 वर्ड टाइप करने पड़ेंगे। और प्रति मिनट आपको 50 वर्ड टाइप करने पड़ेंगे, तब जाकर आपको 25 में से 25 अंक मिलेंगे। तो ये हो गया हमारा गति परीक्षण 50 नंबर का। और इसके बाद दूसरा जो टाइपिंग का जो परीक्षण है वो है दक्षता आधारित। बच्चे की दक्षता चेक की जाएगी। ये भी 50 अंक की है। 25 अंक की हिंदी और 25 अंक की टाइपिंग है अंग्रेजी की। दक्षता आधारित है। गति हो चाहे दक्षता परीक्षण
प्रति फेज में आपको 9 अंक अनिवार्य है। अगर आपके 9 में से, जैसे यहां पर हम चर्चा करें, जैसे यहां ये 25 है, यहां पर 25 में से 9 चाहिए आपको, यहां 25 है, 25 में से 9 चाहिए, यहां 25 है, 25 में से 9, यहां 25 है, 25 में से 9। प्रत्येक फेज स्टेज पर आपको 9 अंक तो अनिवार्य है। ऐसा नहीं है आप इस प्रकार से एक में 20 लिए, दूसरे में 20, एक में 25 और एक में आपके 8 आ गया, इसका मतलब है आप फेल हो गए। यानी प्रत्येक स्टेज पर टाइपिंग टेस्ट में आपको 9 अंक लाने पड़ेंगे, और पहला जो पेपर और द्वितीय जो पेपर है उसमें आपको अलग अलग दोनों पेपरों में 40-40% अंक अनिवार्य है। ये हो गए हमारे 300 अंक। अब बात करते हैं कि इस एलडीसी जो भर्ती परीक्षा है उसमें कुल पद कितने हैं? 4197, 4197। तो इसका मतलब है कि परीक्षा के योग्य अभ्यर्थी कितने? 15 गुना। सीएटी जिसने पास की है उसके जो टॉपर जो 15 गुना है वो इसमें शामिल होंगे। टॉपर 15 गुना। अगर हम 15 गुना की बात करें तो 4197 को 15 से गुणा करें तो लगभग 62,000 आते हैं, और मानकर चलो कि लगभग 65,000 व्यक्तियों को क्या है कि बोर्ड ने योग्य माना है। बोर्ड ने योग्य माना है, और 65,000 व्यक्ति 65 के बच्चे हैं वो योग्य हैं इसमें। अब बात करते हैं कि परीक्षा में शामिल कितने हुए। तो अनुमान के तौर पर लोग ये कह रहे हैं कि इसका एक एग्जिट आंकड़ा अभी तक तो नहीं आया है, लेकिन 55 के से 60 के बीच मानते हैं कि इतने बच्चे वो परीक्षा में शामिल हुए हैं। हम मानकर चल रहे हैं कि 60 के यानी 60,000 बच्चे हैं वो एलडीसी के मेन एग्जाम में बैठे हैं। अब टाइपिंग कॉल कितने को आएगी? टाइपिंग कॉल 3 गुना, यानी जो जितने भी अभ्यर्थी परीक्षा में बैठे हैं या जो पद हैं, ये जो पद है इनका 3 गुना टाइपिंग का कॉल होगा। तो 4197 को 3 से गुणा करोगे तो 12,600 बच्चों का टाइपिंग कॉल होगा। अब ये बताओ परीक्षा में बैठे 60,000 और टाइपिंग कॉल हो रहा है 12,000 का, तो इसका मतलब हर 5वां बालक टाइपिंग के लिए आएगा। हर 5वां बालक टाइपिंग के लिए आएगा। तो हर 5वां अभ्यर्थी किस में शामिल होगा? टाइपिंग में शामिल होगा। अब आप ये तय करके देखो कि आपके आसपास के आप 10-15 जो भी बालक हैं उनके नंबर देखो। आप 10-15 जो बालक हैं उनके नंबर देखो आप, और फिर आप मेरिट निर्धारित कर सकते हो आसानी के साथ। या यूं कह सकते हो कि आसपास के 50 जो बालक जिन्होंने एग्जाम दिया है उनके एग्जिट नंबर देखो। आप एग्जिट नंबर देखो, और फिर आप 50 में से, इसका मतलब है कि हर 5वां 50 में से 10, 50 में से टॉप जो 10 बालक हैं वो टाइपिंग के लिए जाएंगे। यानी 5 में से एक तो जाएगा, 50 में से कितने हो गए? 10। तो वो क्या जाएगा? टाइपिंग की जाए। तो आप मेरिट निर्धारित कर सकते हो। इसी आधार पर मैंने और मेरी जो एग्जाम एजुकेशन जो टीम है वो पिछले 5-7 दिन से कैटेगरी वाइज मेरिट पर लगी हुई है कि कैटेगरी वाइज मेरिट जारी करें। और उन्होंने बहुत सारे बच्चों से फोन कॉल किए, बहुत सारे बच्चों के मैसेज भी आए। जैसे हमने एक एग्जाम एजुकेशन का जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, जो यूट्यूब चैनल है, उस पर हमने 3 दिन पहले एक वीडियो एक अनुमानित कट ऑफ का डाला था। तो उस पर भी बहुत सारे लोगों के मैसेज आए थे। उन मैसेज को पढ़ा और बहुत सारे लोगों को कॉल भी किया। जो हमारी जो ऑनलाइन जो कोचिंग है उनके जो हमारे पास जो बच्चे थे उनसे भी हमने बातचीत की कि आपके कितने अंक आ रहे हैं और आपके आसपास के क्षेत्र के जो बच्चे हैं उनके कितने अंक आ रहे हैं। तो इन सब बातों का विषय विशेषज्ञों की राय के आधार पर मैंने यहाँ पर एक कट ऑफ कैटेगरी वाइज कट ऑफ बनाई है।
तो सबसे पहले हम एक श्रेणीवार जो कट ऑफ है वो अंकों में है, ये अंक भार है, पर्सन नहीं है, अंक है। पहली बात तो कि अंकों में है, नॉन टीएसपी की कट ऑफ है ये। तो नॉन टीएसपी की बात करें, जनरल मैन की क्या रहेगी, 122 से 132%, यानी 122 से लेकर 132 अंक आ रहे हैं, ये अंकों में है, तो उसका टाइपिंग कॉल है। फीमेल की क्या है, 120 से लेकर 130। उसी तरीके से ओबीसी मेल की क्या है, 122 से 132, दोनों की समान ही रहती है। जनरल और ओबीसी की दोनों की क्या रहती है, समान ही रहती है। और फीमेल की भी यही है। फिर ईडब्ल्यूएस मेल की क्या है, 120 से 130% आ रहे हैं, तो उनका टाइपिंग कॉल हो सकता है। और फीमेल की 113 से 123 नंबर। एससी की क्या है, मेल की है 112 से 120 और फीमेल की है 103 से 113 अंक है। एसटी की है 112 से 120, यानी एससी एसटी की लगभग बराबर रहेगी। और फीमेल की भी यहाँ पर लगभग यूं मान कर चलो कि बराबर रहेगी, 103 से 113। फिर एमबीसी की 116 से 124 अंक और महिला की रहेगी 108 से 118 अंक के बीच। इसके बाद अगर हम बात करें टीएसपी की, वो तो नॉन टीएसपी की थी, और टीएसपी की, टीएसपी के जो आंकड़े हैं वो हमारे पास बहुत कम उपलब्ध हैं। टीएसपी के बहुत ही कम लोगों से हमारा संपर्क हो पाया, लेकिन जितने भी बच्चों से हमने संपर्क किया और उन्होंने कहा कि मैं टीएसपी का हूं, और उनसे पूछा गया कि आपके आसपास के इलाके के कुछ एक बच्चों के हमें नंबर उपलब्ध करवाओ, या उनके जो एग्जिट जो नंबर हैं वो हमें बताओ, तो उस आधार पर मैंने टीएसपी की मेरिट का निर्धारण किया है। टीएसपी में जनरल की जो पुरुष की जो कट ऑफ रहेगी 108 से 118 अंक के बीच, और महिला की रहेगी 98 से 108 अंक। टीएसपी क्षेत्र के अंदर एससी की रहेगी 100 से 108 के मध्य पुरुष की, और महिला की रहेगी 95 से 105 नंबर के मध्य। एसटी की रहेगी 98 से 108 अंक पुरुष की, और 95 से 105 अंक रहेगी महिला की टीएसपी क्षेत्र में एसटी की। इसके बाद अगर हम बात करें जो विशेष श्रेणी के जो हमारे विशेष श्रेणी के जो व्यक्ति हैं, जो महिला हैं, जो पुरुष हैं, उनकी कट ऑफ क्या रह सकती है। जैसे विशेष श्रेणी में एक्स सर्विसमैन आएगा, जैसे कोई विडो है, या कोई विकलांग है, या कोई परित्यक्त है, तलाकशुदा है, ये जो श्रेणियां हैं उनकी जो कट ऑफ रहेगी वो 40% है। जिनके 40% अंक बन रहे हैं वो उसका टाइपिंग कॉल है वो 100% आएगा। यानी जिनके 40% इस कैटेगरी में बन रहे हैं, कोई एक्स सर्विसमैन है, तलाकशुदा है, परित्यक्त है, या विकलांग है, उनके अगर 40% है, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर में अलग अलग अगर 40% अंक बन रहे हैं, तो इसका मतलब है उनका टाइपिंग कॉल श्योर आएगा। तो कैसी लगी आपको हमारी कट ऑफ है, आप कमेंट करके जरूर बताएं, चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। आगामी भर्तियों के बारे में हम जो भी भर्ती आएगी, किस तरीके से अध्ययन करवाना है, किस तरीके से अध्ययन किया जाता है, एग्जाम एजुकेशन टीम आपके साथ हमेशा खड़ी रहेगी। कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए किसी भी तरीके के कोर्स की, जो हमारे हेल्प नंबर हैं एग्जाम एजुकेशन टीम के, उस पर आप कांटेक्ट कीजिए। आपको आपकी हर समस्या का निवारण करने के लिए दिन रात हमारी टीम खड़ी है। जय हिंद, जय भारत।